हेलो फ्रेंड्स, इलेक्ट्रिकल स्मार्टर एवरीडे यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। आज हम देखेंगे एक बाजाज आयरन जो है उसको कैसे कनेक्शन रहता है। और ये जो है ये इसका कॉइल है और उसका बीच में जो है वो हमारा रेगुलेटर है। देखिए ये हमारा इसका वायर उसका ऊपर में एक रेड कलर का है, एक ब्लैक कलर का है। उसको ऊपर में निकाल के कनेक्शन करेंगे। देखिए कैसे कनेक्शन होता है।